सो हाय गाइस, ये है मेरी बाइक पल्सर NS 400। कुछ दिनों से मेरा बाइक में एक प्रॉब्लम हो रहा है। बाइक 3-4 हजार RPM पे जाते ही साउंड करने लगता है। जूम ऐसा करके कोई साउंड दिखाता हूँ। नोटिस किया आप लोग? तो यही हो रहा है मेरे बाइक का प्रॉब्लम। आपका होता है तो जरूर कमेंट सेक्शन में बता के जाना।